फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल हेल्थ एंड नेचर में। आज मैं आपकी समझ लेकर आया हूँ यूरिक एसिड को बॉडी से कैसे नेचुरल तरीके से कम किया जाए। देखिए, जो भी यूरिक एसिड से पीड़ित हैं तो उनको मैं बताना चाहूँ कि उनको करना क्या है कि 1 चम्मच अजवाइन और 1 चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक, इन दोनों को मिला के पानी के 1 कप में उबालना है। तब तक उबालना है जब तक कि पानी का 1 कप पूरा आधा ना हो जाए। आधा कप जैसे ही उबले और इसको फिर छानना है। छान कर इसको ठंडा करके मॉर्निंग में नाश्ते से पहले पीना है, आधा घंटा पहले पीना है। ये करने के बाद आपको 21 दिन में ही इसका रिजल्ट दिखना शुरू हो जाएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।